अगर आपके गाड़ी का भी सामने का ब्रेक से कर करके आवाज़ आता है, सामने का डिस्क ब्रेक रहेगा, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसके लिए क्या होता है, इसका अंदर मट्टी जाने से, कचरा जाने से, कर करके ब्रेक पैड ख़राब हो जाने से जैसा आवाज़ करता है। तो इसके लिए पहले हम इसका ब्रेक का कैलिपर निकाल लेते हैं, ये 5 नंबर एलेंकी से, और ये जो 13 नंबर का जो बोल्ट आता है, ये दोनों बोल्ट निकाल के इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारा बाहर निकाल चुका है। इसके बाद ये जो ब्रेक पैड है ये बाहर निकाल लेंगे। इसके लिए हम 5 नंबर एलेंकी से ये दोनों बोल्ट निकाल लेंगे। पहले निकाल के ब्रेक पैड बाहर निकाल लेंगे। ये बाहर निकाल के इसको अच्छे से धो के लगा लेंगे, वॉश करके। ये हमारा ब्रेक पैड फिटिंग हो रहा है। ब्रेक पैड फिटिंग होने के बाद हमारा जो ये आपने का डिस्क का जो प्लेट आता है, इसको एक अच्छे से शिरीष पेपर लेके, जो इमली पेपर आता है, इससे मतलब इसको ऐसा रबिंग करके पूरा लगा लेंगे इसको, तो ये साउंड चले जाएगा फ्रेंड्स।